क्या आप जानते हैं कि पक्षी ही एकमात्र जीव हैं जिनके पास पंख होते हैं जो उड़ान और गर्म रखने के लिए आवश्यक होते हैं। इनमें आर्कटिक टर्न पक्षी हर साल 44,000 मील की यात्रा करता है, जो किसी भी पक्षी द्वारा सबसे लंबी दूरी है। शुतुरमुर्ग, एमू और पेंगुइन ऐसे पक्षी हैं जो उड़ नहीं सकते लेकिन तेज दौड़ने या तैरने में माहिर होते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करना न भूलें।